हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम बनाने जा रहे हैं समोसा। तो समोसा बनाने के लिए यहाँ पे 1/4 किलो मैदा लिया है। ये उबला हुआ आलू है, लहसुन मिर्चा और धनिया का पेस्ट है, इसे मैंने बना लिया है। गरम मसाला, हल्दी, कड़ी पत्ता, जीरा और अजवाइन। तो फ्रेंड्स, समोसा बनाने के लिए हम अभी शुरू करते हैं। तो समोसा बनाने के लिए पहले हम लोग को आटा गूंदना पड़ेगा। आटा गूंदने के लिए तो फ्रेंड्स अभी तेल गरम करते हैं। तो यहाँ पे तेल गरम हो गया है, अभी इसे चलते डालने के लिए। अभी तेल इसके अंदर डालेंगे। इसे हमें धीरे धीरे मिक्स करना है। हम मिक्स इसलिए करें क्योंकि हमारा जो समोसा रहेगा वो एकदम कुरकुरा बनेगा, इसके लिए इसे हमें बढ़िया से मसलना है। इसे मिक्स कर लिया। अभी हम इसे 5 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। अभी हम लोग समोसा का मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पे आलू है, यहाँ पे गैस चालू की हूँ, तेल डालूंगी। तेल अभी गरम हो गया है, हमें ज़्यादा तेल नहीं लेना है, थोड़ा सा ही लेना है। अभी इसके अंदर डालेंगे हम कड़ी पत्ता। अभी इसके अंदर जीरा डाल देती हूँ और पचफोड़न। अभी गरम मसाला और हल्दी। अभी हम अपना आलू डालेंगे। अभी हम पेस्ट डालेंगे जो हम लोग ने बना के रखा था पहले। अपने स्वाद अनुसार नमक। अभी इसे बढ़िया से मिक्स करना है हमें। अभी इधर मेरा मसाला तैयार हो गया है, मैंने गैस बंद कर दिया है। चलो अभी हम लोग समोसा का वो बनाते हैं। अभी 5 मिनट हो गया है, इसमें मैं डालूँगी नमक। याद रखिए, हम लोग ने मसाले में नमक डाला है पहले से ही, तो यहाँ पे हमें हल्का नमक डालना है, ज़्यादा नहीं। और अजवाइन को अच्छे से मसल के डालेंगे स्मेल आने के लिए। अभी इसे गूंदते हैं हल्का हल्का पानी डाल के। इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें गूंदना है। देखो आटा तैयार हो गया है एकदम अच्छे से। ये आटा लिया, इसको गोल गोल कर दिया है। अभी इसे चलते बनाने के लिए। इसे हमें रोटी जैसा बेलना है, ज़्यादा पतला ज़्यादा मोटा नहीं, हर तरफ एकदम बराबर ही। इसमें थोड़ा सूखा मैदा लगा देने का, अगर नहीं आपसे वो गोल गोल हो रहा है तो। थोड़ा ही लगाना, ज़्यादा मत लगाना। आप लोग देख सकते हो कितना पतला और कहाँ भी मोटा पतला नहीं है, आप वैसा करके बनाएं। अभी हम इसे आधा काटेंगे। अभी एक उठाएंगे अच्छे से। इसे हमें दोनों तरफ से मोड़ना है। अभी इसके अंदर हम लोग चोखा डालेंगे, अपना मसाला। इसमें जितना भर सकते हैं आप उतना भरें, लेकिन ज़्यादा नहीं भरना है। इतना फोल्ड करने के लिए भी छोड़ना है। आप लोग देख सकते हो समोसा कितना अच्छा बना है। चलो फ्रेंड्स, अभी हम लोग समोसा तल लेते हैं। तो यहाँ पे तेल गरम हो गया, अभी हम समोसा तलते हैं। यहाँ पे मैंने समोसा डाला है। इसे हमें अच्छे से करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे समोसा बनके रेडी। आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई करें, हमें बताएं कैसा लगा आपको।